देश के किसानों को चाहिए ऐसे ट्रैक्टर्स जो हो टेक्नोलॉजी, ताकत और परफॉर्मेंस में सुपीरियर और हो जान और शान के प्रतीक। नए भारत के प्रगतिशील किसानों के लिए हम लेकर आए हैं जान और शान का नया नाम, न्यू हॉलैंड सुपर सीरीज। 45 से 50 हॉर्स पावर की नई ट्रैक्टर रेंज, जिससे आपको मिले सुपीरियर टेक्नोलॉजी, सोच से ज्यादा ताकत और परफॉर्मेंस। सुपर सीरीज के हर ट्रैक्टर में है सुपीरियर टेक्नोलॉजी वाला ERGP ट्रांसमिशन, जिसमें आपको मिले स्ट्रेट एक्सल प्लैनेटरी ड्राइव, एप्ट्रा PTO, 1800 किलोग्राम हाई प्रिसीजन हाइड्रोलिक और सिंक्रो शटल जैसे एडवांस्ड फीचर्स। और इतना ही नहीं, सुपर सीरीज का हर ट्रैक्टर इंडिपेंडेंट PTO क्लच लीवर, डबल मेटल फेस सीलिंग, कांस्टेंट मैश आर्म फ्री ड्रॉप, 4 व्हील ड्राइव MHD और STS एक्सल, ROPS और कैनोपी और न्यू हॉलैंड स्काई वॉच जैसे एडवांस्ड फीचर्स के साथ भी उपलब्ध है। न्यू हॉलैंड सुपर सीरीज में सबसे पहले पेश है 3230 TX सुपर। 3230 का विश्वास अब पावरफुल 45 हॉर्स पावर इंजन के साथ। 3600 TX सुपर हेरिटेज एडिशन 47 हॉर्स पावर में पहली बार आपका विश्वसनीय और विश्व प्रसिद्ध FPT इंजन, जो दे बेमिसाल ताकत और डीजल की भरपूर बचत। 3600-2 TX सुपर, वही विश्व प्रसिद्ध FPT इंजन 50 हॉर्स पावर कैटेगरी की जबरदस्त ताकत के साथ। न्यू हॉलैंड सुपर सीरीज यानी सुपीरियर टेक्नोलॉजी, जबरदस्त पावर और मॉडर्न फीचर्स। इसीलिए तो सुपर सीरीज है जान और शान का नया नाम।